बल्कि खुद हम जीते हैं इसके लिए प्रयास किया जाए प्रयास प्रयास ही नहीं हो रहा मैं इस समझते है, हो सकता है मैं गलत बोल रहा हूँ हो सकता है गलत बात की लिखा काफी गलत सकती है तो लेकिन मेरी ये समझदारी है हमारी यह समझदारी है किसान आंदोलन तो में दिशा का सवाल महत्वपूर्ण तो है और इसको अगर हम लोगों ने हल कर लिया ठीक ना तो तय लाइए कि आने वाले दिनों में पंजाब विधानसभा के अंदर या लोकसभा के अंदर किसान प्रतिनिधियों की संख्या बढ़ेगी जबरदस्त ढंग से बढ़ेगी और हम जो तो चाहेंगे जो कार्रवाई के सबाज से हमारी संख्या रहेगी लेकिन अभी हम आवाज़ उठा रहे हैं गंद कर रहे हैं और इसी के साथ कि आप लोगों ने मुझे लाल भोसा दिया भेंट किया पंजाब किसानों ने हम आपके इस लाले का मान रखेंगे और लाल क्या हरा भोसा भी हमने धारण कर लिया है लोकसभा में पंजाब के किसानों का प्रतीक है हर आप किसानों का प्रतीक तो हम लोग इस मांग रखेंगे और हर वक्त वक्तों महीना चौबीसों घंटा आपकी खेती किसानी की लड़ाई रोजी रोजगार की लड़ाई है व्यवसाय की लड़ाई सब कुछ की लड़ाई मान मर्यादा की लड़ाई इसी के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ धन्यवाद ਸਭ ਜੈ ਜਨਤਾ ਜੈ ਸਿੰਘਾ ਜਿੱਤ ਲੜਨ ਦੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਕਾਮਰੇਡ ਰਾਜਵਿੰਦਰ ਰਾਣਾ ਜੀ ਕੇਂਦਰੀ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਜੀ ਐਮ ਐਨ ਲਿਬਰੇਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਆਪ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਪਏ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਸਾਰੇ ਇਸ਼ੂ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੋਲੀਟਿਕਲ ਇਸ਼ੂ ਨੇ ਇਹਨੇ ਸਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਦੀ ਇੰਗਣ ਜਿਉਆ ਪਾਸੋਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਯਤਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਥੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਖਰਾਬ ਲੈ ਕੇ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦਾ ਵਰਤਾਂਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਰਹੇਗੇ ਆਰਾਧੇ ਆ ਆਮ ਜੀਆ ਕਿਸਾਨ ਨਰਸਨ ਦੇ ਲਈ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਲੱਸਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਕਰਨਗੇ ਕੰਮ ਇਸ ਦਾ ਪਛਾਣ ਹੈ किसान महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष संयुक्त नेता लोकप्रिय नेता पंजाब के किसान आंदोलन के प्रणता तो और मंच पर मौजूद अखिल भारतीय किसान महासभा के आठ के महासचिव सी पी आई में लिबरेशन के पुलिस ब्यूरो से मेम्बर और कारागार संसदीय क्षेत्र से सांसद कांग्रेस राजाराम सिंह जी मंच पर मौजूद सी पी में लिबरेशन के जिला सेक्रेटरी कांग्रेस विमूद सिंह जी सी के जिला सचिव कांग्रेस कृषि सिंह चौहान जी यहाँ उपस्थित अखिल भारतीय किसान महासभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष कांग्रेस प्रेम सिंह अलाव जी राष्ट्रीय सचिव कांग्रेस पुष्प शर्मा जी कांग्रेस नक्षत्र सिंह शिवाजी कांग्रेस राणा जी कांग्रेस जसवीर कौर जी और मानसा से आज में हमारे सभी कांग्रेसों तो साथियों सबसे पहले मैं किसान महासभा की ओर से अपनी पार्टी भाजपा वाले की ओर से आप तमाम लोगों का क्रांतिकारी विभाग करेगा साथियों मैं ये सिर्फ कहना चाहता हूँ कि हमारी जो जीत हुई साढ़े तीन दशकों के बाद पैंतीस वर्षों के बाद लोकसभा में आधार संसदीय क्षेत्र से वहाँ तो के गरीबों ने और काराघाट लोकसभा क्षेत्र से वहाँ के सभी गरीब किसानों ने छात्र युवाओं ने दुकानदारों ने सभी उन्होंने मिल करके अपने सदनों को भेजा और मैं समझता हूँ कि इसमें आपका भी योगदान है आप बात कर है फसलों के निवेशने के लिए दिक कानून बनाने का सवाल हो राजनीतिक मंदिरों की रिहाई का सवाल हो यहाँ के व्यवसायियों व्यापारियों का सवाल हो हर सवाल को हम लोकसभा के अंदर गंभीरता से लड़ेंगे और हमने इसकी शुरुआत कर दी थी लोकसभा हमारे लिए नया काम का क्षेत्र था अभी हम बहुत उपचाना समझना बाकी लेकिन हम लोगों ने धरने का प्रयास शुरू कर दिया है समझने का प्रयास शुरू कर दिया है और पिछले कई दिनों से हम लोग तो लौकिक नकु तो के जो मुद्दे हैं चाहे वो किसानों का मुद्दा हो बेदार किसानों का मुद्दा हो खेत मजदूरों का मुद्दा हो छोटे धोने के में के सवाल हो रोजगार का सवाल हो सहारा इंडिया में जो पैसा होता है आम का ढाई लाख करोड़ रुपया उसका सवाल बहुत कर हम वहाँ आवाज धोलन कर रहे हैं और बाहर में आप तमाम साथियों के लिए जो आंदोलन होंगे जो मैंने संघर्ष होंगे मैं समझता हूँ कि लोकसभा के अंदर हमें उससे ताकत मिलेगी ये ताकत जो है बाहर की ताकत भी है बहुत सारे परिवर्तन होते हैं लोकसभा विधानसभाओं के जरिए लेकिन जो देश के मूलभूत समस्याएं हैं उनका समाधान किसी नाग सरा या लोकसभा से नहीं होगा बल्कि वो फिर कई हाथों की लड़ाई से सड़कों की लड़ाई से होगा और यहाँ के किसान आंदोलन तो ने इसी को तो शामिल भी किया है जो तीनों कृषि कानून लाए गए थे किसानों के हाथ से जमीन छीनने के लिए खेती छीनने के लिए उसको सस्पेंड कराया सड़क पर किसानों ने एक साल तेरह दिनों तक दिल्ली के साथ जहाँ पर बोल पर डिग्री बोल पर गाजीपुर बोलकर अपने साढ़े सात सौ साथियों की साथ शहादत दे करके वो लड़े रहे और मोदी सरकार को पीछे हटाया किसानों को सस्पेंड करने के लिए मा भी ये जरूर लोकसभा में कानून पास करवाए गए थे राज्यसभा में जबरदस्ती के कानून जो है पास करवाए गए थे राज्यसभा की मांग तौर के दे। निमंत्रण लेकिन ये सस्पेंड हुए किसान किसान कानून जो है वो सड़कों की लड़ाई से तो मैं समझता हूँ कि ये लड़ाई ही मूल व्यापर है और इसे हमें कभी कमजोर नहीं होने देना हमारे जो साथियों ने कुछ सवाल दिए चैनल के साथ या मीडियल हमने उसको रोक सभा उठाया मैं साथियों एक ही बात करना चाहता हूँ वो बात ये कि जब मैं पिछले दिनों करनाला में पंजाब किसान यूनियन के सम्मेलन में आया उस समय भी हमने ये बात काफ़ी बेट से कहा कि इतना बड़ा हम लोग यहाँ आंदोलन चलाते हैं प्रेरणा स्रोत हैं देश के किसानों के कि भाई प्रचार के किसान लड़ाकू होते हैं मारू होते हैं लेकिन हम कोई अपना राजनीतिक प्रतिनिधि कर रहे हैं विधानसभा और लोकसभा में क्यों नहीं फिर पाते जिस पर हमारा कंट्रोल हो कहें कि भाई ये सवाल उठाना है तो उठाना है आप ये दावा नहीं कर सकते हैं कि आपने जिनों को वोट दिया जिनको दिखाया वो आपकी आवाज़ करी लोकसभा लोकसभा में कई मौकों पर अभी रेल बजट पेश हुआ रेल बजट पर मौका मिला बोलने का हम लोगों के कहा कि आप पूरे ट्रेन चलाइए बंदे भारत ट्रेन चलाइए लेकिन यहाँ जितने सांसद हैं वो चीजें वोट से आए हैं मैं समझता हूँ उसमें पंचानवे परसेंट वोट वैसे लोगों का वोट है जो आप श्रम करके मेहनत करके अपनी रोजी रोटी कमाते हैं अपने परिवार का पेट पालते हैं वैसे लोग वैसे लोगों के नाम वोट दिया जाता है और बजट तो जो है वंदे भारत और बोले ट्रेड के लिए जो जनरल दबे हैं आम ट्रेडों के वो कम किए जा रहे हैं फ्री टाइम किया जा रहा है जर्ण जर्ण को की जरूरत तो है ऐसे संख्या की जरूरत है तीन का की है, ये वही काराकाट है जहाँ हमने विक्रमगंज में राष्ट्रीय सम्मेलन किया था किसान महासभा का और अध्यक्ष जी दोबारा उस सम्मेलन में चुने गए थे तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपका राजनीतिक आर्थिक सब योगदान है तो इस जीत में आपकी भागीदारी है आपको मैं बधाई और धन्यवाद देश के इस चुनाव में देश का जो ऐतिहासिक किसान आंदोलन हुआ और उसकी जो पीड़ा थी उसका जो दर्द था वो चुनाव में मुझे दिखा किसान आंदोलन साक्षात खड़ा दिखाई दिखा दिया अपने चुनाव क्षेत्र में और किसानों के मुद्दे भी वो पूरे सिंगू बॉर्डर पर टिकरी बॉर्डर पर गाजीपुर बॉर्डर पर शाहजहांपुर बॉर्डर पर जो जो घटनाएं घटी थीं उन सारे से लग रहा था कि गांव का किसान वाकिफ था उसको मालूम था और मैं पंजाब को इस मंच से सैल्यूट करने भी आया हूं उस ऐतिहासिक किसान आंदोलन के लिए वो साढ़े सात सौ जो कुर्बानियाँ हुई उन सब को सैल्यूट करने के लिए भी मैं आया हाँ ऑल इंडिया किसान सभा की सेंट्रल कमेटी की मीटिंग से मानसा सारे देश चो सेंट्रल कमेटी के मैंबर ऑल इंडिया किसान सभा में मानसा आए हुए ने ਹਾਲੀ ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੁਣੇ ਗਏ ਦੋ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਬਿਹਾਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵੀ ਆਗੂ ਨੇ ਕਾਮਰੇਡ ਰਾਜਾਰਾਮ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਾਕਟ ਤੋਂ ਜਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਕਾਮਰੇਡ ਸੁਬਦ ਸਦਾਮਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਜਿਹੜੇ ਆਰਾ ਸੀਟ ਤੋਂ ਜਿੱਤੇ ਨੇ ਬਿਹਾਰ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵੀ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਆਏ ਹੋਏ ਸੀ ਅੱਜ ਸੀ ਪੀ ਆਈ ਐਮ ਐਲ ਦੇਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਬਾਬਾ ਗੁਜਾ ਸਿੰਘ ਸਾਹ ਸੀ ਪੀ ਆਈ ਐਮ ਐਲ ਦੇਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਜੱਥੇ ਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਹਰਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਣੀ ਕਰਾਈ ਹੈ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਹੋਏ ਨੇ ਬਾਬਾ ਗੁਜਾ ਸਿੰਘ ਸਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨਾਂ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਜੋ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਸੈਸ਼ਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਰਹੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਝਾਹਰ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟੀ ਸਮਝਣ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ بے ਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦਾ ਮਜ਼ੂਰਾ ਦਾ ਮਰੀਗਾ ਦਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਠਾਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੋ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਹੁਣ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਇਹ ਸਾਂਝੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਤਬਕਿਆਂ ਦੇ ਨੂੰ ਸਾਂਝੇ ਹੋ ਕੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਾਸ਼ੀਵਾਦ ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਦੇ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਲਾਇਆ ਹੈ ਪਰ ਠੀਕ ਹੈ ਅਜੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ ਅਸੀਂ ਖਤਮ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਾਫੀ ਕਾਮਰੇਡ ਰਾਜਾਨਾਥ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ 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 ਹੋ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਵਾਦਾਂ ਦੇ ਦਬਾਅ ਦਿੱਤੇ